ये फ़ोन Redmi Note 9 फ़ोन है। इसमें जब भी हम किसी से बात करते हैं तो इधर से जो हम बोलते हैं उधर अगले के पास बहुत ज़्यादा हल्ला सुनाई दे रहा है। हमने सब कुछ बदल के देख लिया, लास्ट में ये सॉल्यूशन है। सीपीयू के नीचे से ये जो लाइन है, जो रेड कलर का जो लाइन है, ये सीपीयू के नीचे से यहाँ पे साइड में आया हुआ है। देखिए यहाँ से निकल के बाहर इसका वायर आया हुआ है। तो यहाँ पे हमको स्क्रैच करना है इस पिन पे, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे हमको स्क्रैच करना है। यहाँ से एक जंपर उठाना है जो कि ये पावर आईसी के अंदर जाता है, एक बॉल पे जाता है। ये ट्रैक ब्रेक हो जाता है बीच में से, तो ऐसा प्रॉब्लम आता है। अब वहाँ से एक जंपर लेना है और इस पावर आईसी को निकाल के इस वाले जो रेड कलर का जो ब्लिंक कर रहा है ये बॉल, वहाँ पे लगा के फिर पावर आईसी को लगा देना है। ये प्रॉब्लम 100% सही हो जाएगा। क्योंकि ये नॉइज़ी प्रॉब्लम हमने सीसी पत्ता, मेन फ्लैक्स, हमने बहुत बार माइक चेंज करने के लिए मैं थक गया था। लास्ट में हमने बहुत कुछ करने के बाद लास्ट में मुझे पता चला कि यहाँ से एक ट्रैक जोड़ना है। अब मैं चेक करा रहा हूँ। नॉइज़ सुनाई देगा बहुत सारा। अभी इसके बाद इसमें बहुत सारा नॉइज़ है। अभी लास्ट में फ्रेश एकदम आवाज़ आएगा, उसमें देखिएगा आप। ये पहले का जो हमने रिकॉर्डिंग किया था बना बना के, उसमें कितना हल्ला सुनाई दे रहा था। लास्ट में ही पता चलेगा जब ये पूरा काम करने के बाद आवाज़ एकदम फ्रेश हो जाएगा। चलिए 100% जेन्युइन प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा इससे।